तोता पेड़ की टहनी पर बैठा है और बच्चा ध्यान से उसकी ओर देख रहा है, जैसे कि वह कोई प्रेरणादायक कहानी सुन रहा हो। तोते का बच्चा पंख फड़फड़ाता है, लेकिन उड़ने से डरता है। पिता पास बैठा उसे हौसला दे रहे हैं। हवा हल्की बह रही है। तोता बच्चे को उड़ने का इशारा करता है। बच्चा थोड़ा डरा हुआ है, लेकिन तैयार है। बच्चा पंख फैलाता है और हवा में उड़ने लगता है। नीचे गिरने की बजाय वो ऊपर उड़ रहा है। अब तोता और उसका बच्चा दोनों खुले